अरे ये बड़ा गलत काम किया मालिक आपने। हाँ बता, तो मैंने क्या गलत काम किया है? अरे मालिक, आप उस टायरों की दुकान को लेकर फिरते रहते हो, हमारे ऊपर तो ध्यान तक नहीं देते। तू साइड हट, वरना तुझे कुचल के रख दूंगा। रोहित भाई की जान हूँ मैं। अरे मैं भी निशु भाई का टोचन किंग हूँ। अरे अब तो मैं हूँ इंडिया का नंबर 1 टोचन किंग। अरे साले, अगर एक कान के नीचे पड़ा तो सारी टोचन गिरी निकल जाएगी। अरे वो तो निशु भाई की फैन बताएंगे कमेंट में कि कौन है टोचन किंग। जाकर सभी लोग लाइक सब्सक्राइब कमेंट कर दो जल्दी।